फाइनली ऑडियंस के डिमांड पर लेकर आ गए हैं ये 5 मोस्ट पॉपुलर इस्लामिक नाते जिसे मुस्लिम भाई अपने फोन के रिंगटोन पर लगाना सबसे ज्यादा पसंद करते हैं। और नंबर 1 वाले नात को तो मोस्टली हर मुस्लिम भाई अपने फोन के रिंगटोन में यूज ही करते हैं। तो सबसे पहले नंबर 5 पर आता है ला हलो हल्कादिमा। नंबर 4 दिल में इश्के नबी। नंबर 3 पर है तेरी दुआओं की बदौलत। नंबर 2 कैसा लगेगा। एंड नंबर 1 पर आता है लब पे आती है दुआ बन के।